أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين حضرات پورے کتنے 114 سورت ہیں 114 سورے ہیں قرآن میں اس میں صرف اسی سورے پر بسم اللہ نہیں ہے سب کو معلوم ہے مگر بعض نہیں بہت کو معلوم ہونا چاہیے اس واسطے بول رہا ہوں پرانا سبق یاد کرے ویسا تو اب اس پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے اگر ہم لگا لے کے پڑھے تو کیا ہوا اچھا چھو آرام ہوتا ہوا تو واقعہ ہے بولا تھا اس سے پہلے کہ قرآن کا جلسہ مقرر کرے تھے عاقل صاحب اور اس میں انعام رکھے تھے پہلا نمبر کو 2000 روپے دوسرے والے کو 1000 روپے تو عاقل صاحب کی بالغ نہیں ہونے کا ثبوت دیے انہوں عاقل و بالغ کے لیے شریعت لاگو ہوتی ہے ایسے آندھے کام کیے ہیں ایسے کچے کام کیے ہیں نعت کے مقابلے میں محلے کا ایک بچہ پہلا نمبر لیا اور اس کے صدر انہوں تھے انہوں کہیں گئے ہوئے تھے آئے تک پہلا نمبر اس کو دے دیے جبکہ 600 روپے انعام تھا تو اب اعلان ہوگا ہونے کے بعد میں عاقل صاحب کے پاس پیسے کم رہتے ہیں نا معلوم ہے نا آپ کو پیسوں کے لیے کیا کیا کرے وہ عقیدہ بھی اٹھا کے رکھ دیے ایک طرف رکھ دے کے چلے گئے سعودی کو گئے جا کے اچھی خاصی رقم لا لی کیونکہ عرس والوں کو نہیں دیتے فاتحہ والوں کو نہیں دیتے خبر پرستوں کو نہیں دیتے تو خبر پرست تھے انہوں اور پھر عرس والے تھے عرس بھی برخاست کر دیے بابا کا کیا کہ سالانہ کیا کچھ ہوتا ان کا یاد فاضل کر لیتے اس سے شریف نہیں اس سے شریف اگر بولے تو وہاں سے آمدنی بند ہو جاتی تو بہرحال بہت کچھ لا لیے بہت بڑا ادارہ بنا لیے سب کچھ کر لیے مگر ذہن کی کتنی کوتاہی اندازہ کیجیے 600 روپے دیے نہیں دیے دیتے بول کے 3-4 سال بیچارا پھرتا رہا بچہ نہیں دیے 3-4 دن نہیں پھرا مگر نہیں دیے اب یہ اتفاق سے بچہ ہمارا آیا ہوا تھا بڑا بچہ 15 دن پہلے اس کی قرآن سنے تھے انہوں وہاں پر سعودی میں گئے تھے کھال میں اس کی تقریر تھی تقریر سے پہلے یہ بچے کی قرآن رکھ دیے لوگ قرآن سن لیے سن لینے کے بعد میں ان کو یقین ہو گیا انہیں کیا کرتا پہلا نمبر لے لیتا اس واسطے نام نکال دو بولے گئے تھے وہاں کی منتظمین نام رکھ دیے تھے جیلانی بیراک صاحب چاہتے تھے بچے کو لے آ کے نام رکھ دیے شریک کر دیے اس مقابلے میں تو نام نکال دو تو جیلانی بیراک کو اتنی تکلیف ہوئی کہ تم لوگ اس کو اچھالو اس کی حرکت کو تو ہم بولے بھائی ہم مخالف کے جوابات نہیں دیتے ہم مخالفت کرنے والے بہت کرتے ہیں مگر ان کے جواب نہیں دیتے ہم ہمارے مشرف علاقہ یہ عمل رہا تو خاموش ہو گئے اس کے بعد میں بولے اگر میں رکھتا یہ جلسہ خیرات کا مقابلے کا اگر ہندو بھی اگر آتا
और उन्हें तैयार होकर आता कुरान सीख के और मुकाबले में आता तो उसको मैं जो है मौका देता था बोले कैसा नजरे में कितना फर्क है। तो अब उस जलसे में मैं बैठ गया सुनने के लिए क्योंकि मैं कारियों को ज्यादा सुनने की मेरी ख्वाहिश शुरू से रही थी। तो बैठा तो ऐलान हुआ क्योंकि कोई पेटेंट रुकू पढ़ने का नहीं, जहां से बोले वहां से पढ़ना है। तो ऐलान हुआ सूरह तौबा आयत नंबर 7। कारी साहब आए आगे अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुल्क शुरू कर दिए। शायद उसको पहला नंबर दिया क्या है कि नहीं मालूम, बाद में ऐलान हुआ क्या। तो अब पढ़े तो क्या हुआ बिस्मिल्लाह पढ़े तो हर काम से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने का है ना। तो गैर उसूली चीज अगर हो जाए और उसको क्या हुआ बोले तो हमारे एक साहब क्या कह रहे थे असर की नमाज में जहर से पढ़ लिए नमाज, नमाज पढ़ाने को आगे बढ़ाए उनको जहर से बोले तो क्या खिराज सुना दिए नमाज में खामोश पढ़ लेना है ना मेरे मुख्तदी को आवाज जाना ही नहीं है खामोश पढ़ने की नमाज मैंने जहर से आवाज से नमाज पढ़ ली। पढ़ने के बाद मुख्तदी पूछे क्या बोल रहा हो आप ऐसा खिराज सुना दिया नमाज तो क्या होता सुना तो क्या होता बोले तो इसका क्या वैसे साहब ये भी सुना है तो क्या होता बिस्मिल्लाह पढ़े तो क्या होता। अरे पढ़ने का ही नहीं है वहां भाई इसे जानवर को भी जुबा कर रहे हैं तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बोल के काम कर रहे ना भी शुरू कर रहे ना बोल के काटते जायज नहीं होता वो। हालांकि नाम तो अल्लाह का ले रहे हो नहीं क्या बोल के काटने का है बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर नाम से रहमान रहीम का ताल्लुक नहीं है वहां जुबा कर रहे जुबा भी कर रहे तो क्या उसूल है कि छुरी बिल्कुल तेज रहना जानवर को तकलीफ नहीं होना उन्हें जुबा और आशो को तकलीफ नहीं होना ऐसे आसानी से काट देना यूं यूं फिरा लेते बैठना नहीं है यूं फिरा यूं करे फिर यूं करे ऐसे में खत्म आधा भी कर लिए तो अढ़ाई अढ़ाई हाथ वैसा करके जुबा कर देने का उतना तेज रखना हथियार। तो वैसे वक्त से भी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बोलने का नहीं है रहम रहम का सवाल ही नहीं है जबरदस्ती उसको ला रहे जानवर को जुल्म कर रहे इसके ऊपर जुल्म नहीं कर रहे उसको तरक्की दे रहे उसकी इर्तिखा कर रहे जानवर की क्या इर्तिखा हो रही उसकी जानवर की इर्तिखा क्या हो रही कि उन्हें अल्लाह बोलने वाले के पास आ गया आने के बाद उन्हें नमाज पढ़ रहा तो अल्लाह बोल रहा कुरान पढ़ रहा सब कुछ कर रहा तो उसके पेट में आके उन्हें भी जो है बड़ा बन रहा। तो ऐसा ही सूरह तौबा है सूरह का नाम है तौबा है उसका और एक नाम भी है सूरह बरात भी बोलते हैं दो नाम है उसके। तो सूरह तौबा क्या है तौबा के माने पलटना वापिस हो जाना। कैसे वापिस होना कुछ आदमी गुनाह करा कुछ भी करा तो तौबा तौबा बोलता तो क्या मतलब खाली हाथ को मार लिया तो वो नहीं है बल्कि पलटना वापिस हो जाना। कैसे वापिस होना गुनाह से वापिस हो जाना। तो यहां पर हमारे इदारे के ताल्लुक से क्या क्या बोले सो लोग अकीदे ऐसे है वैसे है क्या क्या कि बोले सो ना बोलने की वजह तो मालूम ही है क्योंकि यहाँ जो आता इधर का ही हो जाता बैठे हुए लोग खाली उधर पीछे से जाते थे वो उधर शादी वादी कुछ हो रही थी रास्ता बंद था तो इधर से शॉर्टकट बोल के आए गेट में दाखिल होते इधर के छो गए
तो यहाँ का ऐसा मामला है, यहाँ जादूगरा है, मिसमेरिज्म है, नहीं गेट के अंदर नहीं जाना, गेट में गए तो उधर बैठ हो जाता, कहीं भी होता भाई है, दो और दो पांच दिख रहे हैं, दो और दो चार बोल रहे हैं, अरे चार ही छोटे इन्हों भी कुछ बोल रहे हैं, चलो इनकी बात सुनेंगे, सुने तो होगा, तो सुनना है शरद तो हो गया क्या। एक जामे निजामिया के बड़े क्या बोलते हैं अमीर शेख शुयूख और उनके वालिद के ताल्लुक से हमारे अबुल फिदा साहब बोलते थे कि अरबों में अगर तकरीर करें तो अरब जो है वो लगत लेके बैठते थे समझने के लिए, इब्राहिम साहब नाम था उनका, अरबी के बहुत माहिर, उनके फर्जंद जो ताहिर रजी साहब, तो समझा बुझा के क्या करें हमारे पास जलसे में उनकी तकरीर रखा दिए, तकरीर कर लिए। अब लोगों को मालूम हुआ कि उन्होंने फलां जगह गए गलत अकीदे में गए, जाके वहाँ तकरीर करें, लिहाजा तुम तौबा कर लो। तौबा करो बोले तो क्या, वहाँ नहीं जाना, हमारा जो अच्छा मामला है वहाँ रहना, वो गलत से ये सही को आ जाना, ये है तौबा। तो ये भी सूरह तौबा है, ये तौबा में क्या है, गलत जो चल रहे हैं लोग इस्लाम को नहीं समझे हैं उनको समझा के उनको तौबा करा कि इधर ला लेने का, इतना ही छे ना। मोटी बात बोलो भाई, गहराई में नहीं जा रहा। तो सूरह तौबा, तौबा के माने पलट लेते हैं, तो अब पलटे तो क्या होगा, पढ़ने बाद में हुजूर की ख्वाहिश थी नहीं, दो उम्रों में से अल्लाह मेरे को एक उम्र होना, तो अल्लाह की बात सुन लिया ना, सुन ले के इनका दिल पलटा दिया। पलटा तो कैसा पलटाया, कोई हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात समझ के नहीं आए उन्होंने, हजरत उमर हुजूर की बात को समझ के नहीं आए, बल्कि उनकी बहन की बात, जो मुसलमान हो गए थे और कुरान के कुछ सूरे पढ़ रहे थे, क्या कर रहे थे, तो जा तो मालूम बड़ी लंबा जोड़ा खिस्सा है ना भी उनका, कि वो हुजूर को ही ख़त्म करने के लिए जा रहे थे, तो बाद में कोई बोले अरे वहाँ कहाँ जा रहे हैं, तुम्हारी बहन को देख लो, तुमने भी उतरी खींच हो गई, तो बहन के पास गए, उसको खूब मारे पीटे ठोके क्या क्या करे, उसके बाद में तो आखिर तुम क्या पढ़ रही बता, तो मैं ऐसा नहीं बताती, ना धो के आओ, जब ना धो के ठंडे होके आए तो जब मुनु पढ़ने लगे तो मुतासिर होके बहन से मुतासिर हो गया, जो कुरान का कलामुल्ला पढ़ रही थी, तो उससे मुतासिर होके बुजुर्ग के पास तशरीफ ले आके तल्ला रख दिए, कलमा पढ़ ली। तो एक हिला होता है अल्लाह के से तलब किए थे ना हुजूर के, एक उम्र होना था मेरा तो अल्लाह पूरा कराना, तो वो उम्र क्या काम करे कितना क्या करे उनकी तो लंबी चौड़ी तारीख है, ऐसे ऐसे वाक़यात हैं हज़रत उमर के। ओहो, यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर दो के बहुत बड़े कारनामे हैं। तो उसी वास्ते अब यहाँ हिंदुस्तान में जमहूरी हुकूमत का ऐलान हो गया, अंग्रेज जो है अपना बोरिया बोलता समट लेके चले गए, तो गांधी जी बोले कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर के नमूने पर हुकूमत करो। ये देखो तमाशा, हुकूमत है हिंदुओं की मगर मिसाल दे रहे हैं एक मुसलमानों की मिसाल दे रहे हैं, तो अब तकलीफ नहीं होती। किसको तकलीफ नहीं होती, गैर मुस्लिमों को, एक मुसलमान खलीफाओं के नमूने पर चलो बोले तो
उन्हों क्या क्या कह रहे होंगे जो उस कमीनों पे चलो बोले। एक मामूली बात कि मामूली जो जौ की रोटी सूखी सूखी है, बड़ी मुसीबत से खाते हुए बैठे हुए हैं। मुल्क शाम से गवर्नर आए, शाम से यानी मिसर से गवर्नर आए, आके देख के बोले आप इतनी परेशानी से काई खा रहे, इतनी मिसर में बहुत शानदार गेहूँ मिलते हैं, बहुत मुलायम रहते हैं, रोटी बहुत नरम रहती है, वो खाइए ना आप। बोलो तो हजरत उमर क्या फरमा रहे कि ये पूरी रियायत भी मिलते क्या वो गेहूँ? नहीं, उतने तो नहीं होते, थोड़े से होते, तो फिर मैं नहीं खाता। रियायत को जो चीज़ मिलती है वो मैं खाता हूँ, खाने के मामले में इतनी एहतियात। और कई वाकयात हैं उनके, बहुत से वाकयात हैं, अनगिनत वाकयात हैं। और फिर उतने इससे आने के बाद में कई मामलात में हजरत उमर की ख्वाहिश भी कि फला होना, सरे आम अजा देना, वो भी शुरू हो गया। और फिर कई ख्वाहिशात को उसके वही के जरिए नाजिल हुए। हजरत उमर के ख्वाहिशात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो ख्वाहिशात के तकमीले के लिए वही नाजिल हुई। क्या मुकाम मिला, क्या थे सो क्या हो गया। तो ऐसा ही इदारे को समझने के लिए बहुत दिल गुर्दे की जरूरत। इदारा क्या काम का है, क्या करना चाहता है और क्या होगा, ये सब हमारा ईमान गैब में है। गैब में है ईमान बोले तो क्या मालूम, गैब में ईमान बोले तो अल्लाह गैब में है ना, तो गैब में है तो अल्लाह के ऊपर ईमान है हमारा, वही समझे सो मुसलमान। हम वो नहीं समझे, अल्लाह जाहिर भी है गैब में भी है। हुवल अव्वल हुवल आखिर हुवल ज़ाहिर हुवल बातिन, जाहिर भी है छिपा हुआ भी है। तो जाहिर कैसा है, कैसा है जाहिर, कोई देखे इसको? मगर मैं जाहिर हूं बोल रहा हूं। अल्लाह का इजहार मजहरुल्लाह से, मजहरुल्लाह बोले तो अल्लाह का इजहार। अल्लाह का इजहार किससे हो रहा, बंदे से हो रहा। तो वो बंदे से जो अल्लाह का इजहार होता है उन्हें ही अल्लाह, खुली बात है ना। साहब बोल रहे नमाज में किसी का भी तसव्वुर नहीं आना, किसी का भी। वो बोला था मुझसे पहले कि घर के जानवरों का भी तसव्वुर आ गया तो नमाज हो जाती है। घर में जानवर आते हैं नमाज पढ़ते बगैर, अरे बकरी बंधा की नहीं की, खुली है कहाँ चले गई थी। बकरी का मामला जितने अवलिया हुजूर जितने अंबिया हैं ना सब बकरियां चरा, ये तो वो खसूसियत कहीं को चरा है ना बकरी। मादियत में समझाने के लिए उसकी रूहानियत क्या होती है वो बताने के लिए, रूहानियत में क्या करना है और मादियत में क्या करना है वो बताने के लिए बकरी को पाला गया है। वरना बकरी पालना क्या, क्या भी पाल ले सकते थे, दूसरे कोई जानवर मुर्गियां पाल लो और क्या क्या जानवर हैं सब पाले से भी पाल ले सकते थे ना, मगर बकरियां क्यों पाले, उसकी वजह क्या है। मखौला है गम न दारी बुज बखर, फारसी में है, गम नहीं है किसी को, बेफिक्रा है, तो बकरी खरीद, बकरी खरीदे तो गम लग जाता कहते उसको, कई का गम लगता है उसको। बकरी को यहाँ से चराते हुए बखराबाद तक लेके जाओ, 40 मील है यहाँ से, वहाँ तक चराते हुए लेके जाओ,
वापिस लेके आओ। लाने के बाद में बस हो गया, बोलते मैंने फिर यहाँ के भी फिर भी खाने कुछ मांगते, फकत खाना जो उसको चरने का ही चरने का है तो उसको खिलाते रहना पड़ता। तो अब खिलाने वाला कैसा खिलाता उसको, खाली जमीन पे फिरा लेके आ गया तो होगा नहीं, झाड़ पे से कमाकती से या दराती से या कुलाड़ी से डालियां काट के नीचे डालता हूँ, डाला तो जब उसका पेट भरता तो ऊपर से गिजा उसको नीचे मिलना तो उन्हें उसका पेट भरता। ऐसा ही रूहानियत में भी अल्लाह वाला अंबिया कराम इल्हामी जो भी बातें आती हैं, जो भी हुक्म होता है अल्लाह का, वो उम्मत को पहुंचाते, अपनी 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 उम्मत को गिजा के तौर पर पहुंचाते। ये मादियत में ऐसा है, रूहानियत में ऐसा है। तो गिजा का गिजा मिलना है ना, रूहानी गिजा होती है जिससे आदमी को इत्मीनान होता है। मादी गिजा से भी खा के खूब खा लेके यहाँ तक खा लेके शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बोलता नहीं, बोलता अल्लाह का शुक्र अदा करता खा के। ऐसा ही रूहानी गिजा भी मिली तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बोलता, तो उसको रूहानी गिजा के बगैर उन्हें जो जानवर के बराबर रहता, जानवर के बराबर। कई जानवर के बराबर कैसा, सब इंसान है उन्हें जानवर कैसा, इंसान इंसान है जानवर जानवर है बोलिए। मगर कुरान क्या बोल रहा, अर्रहमान अल्लमल कुरान, अर्रहमान बोले तो अल्लाह की सिफत है ना रहमान, तो वो सिफत बंदा इख्तियार करना, कौन अम्बिया कराम इख्तियार करते, करके क्या करते, कुरान का इल्म देते। कुरान का इल्म देने के बाद में इंसान खलकल इंसान, उसके बाद इंसान को पैदा कर, कैसा तमाशा दो, कुरान का इल्म पहले उसके बाद में इंसान। हजरत कलाम साहब दिल्ली में छा गए थे खाली ये आयत के ऊपर, लोगों को नहीं मालूम, बड़े बड़े उलमा बैठे हुए हैं सब कुछ है मगर ये आयत के ऊपर गौर नहीं कर रहे हो। क्या बताए कि कुरान का इल्म हासिल करने के बाद ही इंसान बनता, नहीं तो इंसान नहीं जानवर के बराबर। बोल तो वो वाकया तो मशहूर है ना, यहाँ पर परने शाह साहब का औरंगजेब की फौज आ रही थी उधर से चार मीनार की तरफ से, तो बरन शाह साहब नंगे रहने वाले, तो अब फौज फौज आ रही तो क्या करे, अरे कपड़ा ला दे कपड़ा ला, रुमाल तेलिया रुमाल रख खांदे पे डालने के पड़ते थे पहले लोग, अब वो रिवाज कम होगा, कपड़ा खांदे पे से ले लिए लेके लपट लिए। अब साथ वाले चुपटते क्या दूसरे फौज को देख के डर गए, अरे नहीं रे इधर के उसके बगल में उसकी मुंडी दबा के बता रही देख वाले, तो देख रहा हूँ उन्हें फौज में सब जानवर हैं और दो इंसान नजर आ रहे हैं, वो फौजी हैं दो फौज में हैं मगर दो इंसान हैं, वो कौन है, यूसुफ साहब शरीफ साहब। तो क्या मतलब, उनको कुरान का इल्म था, कुरान का इल्म हासिल किए थे और उनको तूफान भी कुछ नहीं कर सका, या साल में दो साल में बहुत तूफान आता हैदराबाद में आते, हर साल आता था पहले, अब नहीं आ रहा कम आ रहा, तो आया तो सब आमा वामा सब झड़ जाते थे, अक्सर आम के कैरों के मौसम में तूफान आता था, थोड़े बहुत बच गए तो आम चलते थे नहीं तो सब कैरियाँ हो जाते थे। तो औरंगजेब की फौज में उन्होंने वहाँ पर अतरा 10 महीने शायद 10 महीने नहीं 10 महीने तक पड़ाव डाल के बैठे, फतेह अभी नहीं हो रही किले की गोलकुंडे की, और उस वक्त पे तूफान चल गया तो शायद सबके शामियाने वाने सब उखड़ गए, डेरे बर्खास्त हो गए सब हो गए, इनका शामियाना वैसी है, और फिर चिराग जल रहा उसके अंदर कुरान पढ़ते बैठे। देखो
तूफान को क्या हुआ होगा वहां पर, तूफान का वहां दाल नहीं गली, क्यों? उनके इख्तियार का था तूफान, उनके इख्तियार कैसा, इख्तियार कैसा, पहले बीमारी आते थे, चेचक, हैजा, प्लेग, ये सब आते थे तो उसके टीके देते थे, तो मुबल्लिगीन को हैजा खिला की हिदायत, भाई हमारे कुत्ता हमारे काटता क्या, नहीं भाई इंजेक्शन नहीं लेना, ये देखो तमाशा, एक नया तमाशा, बीमारी से बचना है ना भाई, नहीं हमारा कुत्ते है कहते, कुत्ता है कहते, वो बाबा जो है हमारे कुत्ते हैं, क्या बात है, अगर किसी को क्या भी हो जाता तो हजरत अल्लाह की बात किधर चले जाती, रह जाती थी ना, नहीं मुबल्लिगीन को हिदायत थी कौन सी वबाई बीमारी का इंजेक्शन नहीं लेना, टीका भी लेना नहीं, इंजेक्शन भी नहीं लेना। तो ये अल्लाह वालों का ऐसे खसूसियात कहाँ मिलते, नहीं मिलते।